نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما كتاب عياده المريض وتشييع الميت والصلاه عليه وحضور دفنه ومكث عند قبره بعد دفنه مریض کی مزاج پرسی اس کے جنازے کے ساتھ جانے اس پر نماز جنازہ پڑھنے اس کی تدفین کے وقت حاضر رہنے اور تدفین کے بعد اس کی قبر کے پاس ٹھہرنے کا بیان عن البراء ابن عازب رضی اللہ عنہما قال امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعیادت المریض واتباع الجنازۃ وتشميت العاتس وإبرار المقسم ونصر المظلوم وإجابة الداعي وإفشاء السلام متفق عليه. حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے، فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بیمار کی مزاج پرسی، جنازوں کے ساتھ جانے، چھینکنے والے کے لیے یرحمک اللہ کہنے، قسم کھانے والے کی قسم پوری کرنے، مظلوم کی امداد کرنے، دعوت دینے والے کی دعوت قبول کرنے اور سلام کو عام کرنے کا حکم دیا. متفق علیہ یعنی بخاری اور مسلم کی روایت ہے. اس میں بنیادی طور پر ان احکامات کا ذکر ہے، ان فرائض کا ذکر ہے جو ایک مسلمان پر دوسرے مسلمان کے حق کے سلسلے میں عائد ہوتے ہیں. عموماً ہمارے ہاں یہ خیال کیا جاتا ہے کہ ایک اسلامی زندگی بسر کرنے کے لیے صرف قرآن کافی ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ ان میں سے بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جن کا قرآن پاک میں ذکر ہی نہیں. مثال کے طور پر آپ دیکھیں کہ مریض کی عیادت کا قرآن پاک میں حکم نہیں ہے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے. اسی طرح جنازہ پڑھنے کا کہیں نہیں لکھا ہوا کہ جب تم میں سے کوئی فوت ہو جائے تو جنازہ پڑھو، کہیں قرآن پاک میں اس کا حکم نہیں ہے. اور اگر انڈائریکٹلی عبداللہ بن ابی کے جنازے کے بارے میں آیات اتری بھی تو وہاں کوئی طریقہ نہیں بتایا گیا. تو یہ تمام چیزیں زندگی گزارنے کی اور ایک اسلامی طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم سنت رسول اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے استفادہ کریں. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جو ایک اسلامی اخلاق کے طور پر جو چیزیں ہم پر عائد ہوتی ہیں اس میں سب سے پہلی چیز ہے کہ بیمار کی مزاج پرسی کرنے کا حکم دیا گیا کہ جب کوئی شخص بیمار پڑ جائے تو اس کا حال پوچھا جائے. اور حال پوچھنے میں صرف مراد یہ نہیں کہ زبانی اس کا اتنا پوچھ لیا جائے کہ کیا حال ہے، بلکہ یہ چیز بھی شامل ہوتی ہے کہ اگر وہ تمہاری کسی مدد کا محتاج ہے، کسی مادی مدد کا یا دعا کا محتاج ہے، تو اس کی عیادت اس کے ساتھ بھی کرنی چاہیے. کیونکہ ہم آئندہ احادیث میں دیکھیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت کسی بیمار کی عیادت کے لیے جاتے تو اس مریض کے لیے دعا بھی کیا کرتے تھے، یعنی عیادت میں دعا بھی شامل ہے. اس کے بعد دوسری چیز ہے جنازے کے ساتھ جانے کا آپ نے حکم دیا، یعنی اگر کوئی فوت ہو جائے. اور یہ حکم جو ہے مردوں کے لیے ہے، عورتوں کو جنازے کے ساتھ جانے سے منع کیا گیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس سے روکا ہے. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ عورتیں کمزور دل ہوتی ہیں اور غم کو بمشکل برداشت کرتی ہیں، اور اگر جنازے کے ساتھ جائیں تو ہو سکتا ہے کہ بعض اوقات وہ سارے منظر کو، جس طرح مردے کو زمین کے اندر اتارا جاتا ہے اور رکھا جاتا ہے اور پھر مٹی ڈالی جاتی ہے، اس کو برداشت نہ کر سکیں. اور ویسے بھی وہ ایک ایسا محترم مقام ہوتا ہے کہ جس میں عورت چونکہ ایک زینت کی چیز ہے تو اس سوگ والی جگہ پر اس کا جانا پھر مناسب نہیں. پھر اسی طرح اگلا حق جو ہے ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر تشمیت العاطس، کہ چھینک کا جواب دیا جائے، اس کا بھی قرآن پاک میں کہیں حکم نہیں. یہ بھی ہمیں سنت سے معلوم ہوتا ہے اور ایسا کرنا مسلمان کا حق ہے اور باعث اجر ہے. اسی طرح ابرار المقسم، قسم کھانے والے کی قسم پوری کرنا. اس کا مطلب یہ ہے کہ مثلا کوئی شخص اگر آپ پر قسم ڈالے کہ میری تم پر قسم کہ تم فلاں جگہ جاؤ مثلا، یا میں تمہیں ایک بات بتاتا ہوں لیکن ساتھ ہی تمہیں قسم دیتا ہوں
कि तुम ये बात किसी और को न बताना, तो इस कसम को भी पूरा करना चाहिए। दो तरह से कसम खाई जाती है, एक तो ये कि इंसान खुद कसम खाता है किसी से बात करते हुए, किसी से अहद करते हुए कि मैं इस बात पर कसम खाकर अहद करता हूँ कि मैं ये काम नहीं करूँगा या कोई काम करूँगा, और दूसरा यह है कि इंसान खुद अपनी जबान से कसम का लफ्ज नहीं बोलता, दूसरा शख्स उस पर कसम डाल देता है, जिसे हम कसम डालना कहते हैं। तो अब अगर कोई शख्स ये कहे कि उसने मुझ पर डाली थी, मैंने तो कसम नहीं खाई, इसलिए अगर मैं ना पूरा करूं तो मैं गुनाहगार नहीं हूं, नहीं, यहां पर इसका भी हुक्म दिया जा रहा है कि अगर कोई दूसरा शख्स कसम देकर कोई बात का अहद ले तो उसको भी पूरा किया जाना चाहिए। इसके बाद मजलूम की इमदाद करने, यानी जिस पर जुल्म हुआ हो, और जुल्म है किसी के हक में कोई कमी हो जाना, किसी की जान या माल या किसी भी चीज में जो किसी का हक था उसे न मिले, तो जो शख्स वो हक दिलवा सकता हो उसे वो दिलवाना चाहिए। और दावत देने वाले की दावत कबूल करने, यानी अगर कोई शख्स किसी को खाने पर बुलाता है या अपने किसी और खुशी गमी में मदऊ करता है, तो ऐसी सूरत में उसका जवाब देना, यानी जवाब देने से मुराद ये नहीं कि इनकार करना, बल्कि जवाब देने से मुराद ये है कि उस दावत को कबूल करना और उसको अटेंड करना जो है, ये भी मुसलमान का हक है। और इसी तरह सलाम को आम करने का हुक्म दिया कि कसरत से सलाम जो है वो फैलाया जाए। एक तो ये है कि इस कलमे से बाहम मोहब्बत बढ़ती है, और दूसरा एक दूसरे के साथ ताल्लुक बढ़ता है। सलाम ही वो चीज़ है, वो ब्रेकिंग पॉइंट है कि जिसमें एक सकूत या खामोशी टूटती है और दो लोगों को बात करने का मौका मिलता है, और अगर इसका एहतमाम न किया जाए तो पास रहने वाले लोग भी एक दूसरे के लिए अजनबी हो जाते हैं। इसमें घर के अंदर भी इस चीज़ को रवाज देना चाहिए, सुबह उठने के बाद बच्चों को सलाम करना, या बच्चे वालदैन को सलाम करें, वालदैन आपस में एक दूसरे को सलाम करें। घर में दाखिल होते वक्त तो खासतौर पर कुरान पाक में भी हुक्म है कि जब तुम घर में दाखिल हो तो घर वालों को सलाम किया करो या अपने आप पर सलाम किया करो। तो ये मुसलमान की एक बुनियादी अखलाकी तालीमात हैं जिसका एहतमाम जो है जरूरी है। अगली हदीस है, हजरत अबू हुरैरा से मरवी है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक मुसलमान के दूसरे मुसलमान पर 5 हुकूक हैं, सलाम का जवाब देना, मरीज की मिजाज पुरसी करना, जनाजों के साथ जाना, दावत देने वाले की दावत कबूल करना, और छींकने वाले के लिए यरहमुकल्ला कहना, यानी अल्लाह तुम पर रहम करे, जिसकी वजाहत पीछे काफी तफसील से गुजर चुकी है। ये भी बुखारी और मुस्लिम की हदीस है। तीसरी हदीस हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, फरमाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक क़यामत के दिन अल्लाह ताला इरशाद फरमाएगा, ऐ इब्ने आदम, मैं बीमार हुआ और तूने मेरी मिजाज कुर्सी न की। बंदा अर्ज करेगा, ऐ परवरदिगार, मैं आपकी बीमार कुर्सी कैसे करता, जबकि आप तो तमाम जहानों के पालने वाले हैं। इरशाद होगा, क्या तुझे मालूम नहीं कि मेरा फलां बंदा बीमार हुआ और तूने उसकी मिजाज कुर्सी नहीं की? क्या तू नहीं जानता कि अगर तू उसकी बीमार कुर्सी करता तो मुझे उसके पास मौजूद पाता, यानी अगर मेरा कुर्ब तुम्हें चाहिए था तो तुम उसका हाल पूछते। ऐ इब्ने आदम, मैंने तुझसे खाना तलब किया और तूने मुझे खाना न खिलाया। ये अल्लाह ताला क़यामत के दिन उस बंदे से कहेंगे कि जिसने अल्लाह के बंदों को ना खिलाया होगा। बंदा अर्ज करेगा, परवरदिगार, मैं आपको कैसे खाना खिलाता, जबकि आप तो रब्बुल आलमीन हैं। इरशाद होगा, क्या तुझे मालूम नहीं है कि मेरे फलां बंदे ने तुझसे खाना मांगा और तूने उसको खाना नहीं खिलाया? क्या तू नहीं जानता कि अगर तू उसको खाना खिलाता तो तू उसका सवाब मेरे पास पाता? ऐ इब्ने आदम, मैंने तुझसे पानी मांगा और तूने मुझे पानी नहीं पिलाया। बंदा अर्ज करेगा, परवरदिगार, मैं आपको पानी कैसे पिलाता, जबकि आप तो रब्बुल आलमीन हैं। इरशाद होगा, मेरे फलां बंदे ने तुझसे पानी मांगा और तूने उसको पानी नहीं पिलाया। क्या तुझे मालूम नहीं कि अगर तू उसको पानी पिलाता तो उसका सवाब तुझे मेरे हाँ मिलता? गोया दूसरे मानों में, अगर एक इंसान किसी की इयादत करता है या खाना खिलाता है या पानी पिलाता है या कोई कपड़ा पहनाता है, तो वो दरअसल उस इंसान पर एहसान नहीं कर रहा होता, उसको कुछ नहीं दे रहा होता, वो दरअसल अपने रब के ऊपर अपना हक रख रहा होता है, जिसे वो क़यामत के दिन वसूल करेगा। गोया
अल्लाह के बंदों के साथ भलाई और खैरखाही करना ऐसा ही है जैसा अल्लाह ताला के पास अपनी कोई चीज अमानत रखना कि जब इंसान वहां पर पहुंचे तो उसकी जजा पा ले या उस अमानत को वापस ले ले, या उस वक्त जबकि इंसान सबसे ज्यादा जरूरतमंद होगा उस वक्त हासिल कर ले। अगली हदीस है हजरत अबू मूसा रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, फरमाया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मरीज की बीमार पुरसी करो, भूखे को खाना खिलाओ और कैदी को रिहा कराओ। इसमें दो बातें तो वही हैं, एक तो बीमार की बीमार पुरसी और दूसरा भूखे को खाना खिलाना, और तीसरी बात यहाँ नई है कि कैदी को रिहा कराना, क्योंकि आज़ादी इंसान का बुनियादी हक है और उस हक का इस्लाम ने तहफ्फुज़ किया है। जैसा कि आप जानते हैं कि मकासिद शरिया में से ये बात है कि इंसान की जान की हिफाजत, इंसान की अकल की हिफाजत, ईमान की हिफाजत, उसके माल की हिफाजत, उसकी इज्जत व आबरू की हिफाजत, तो जान की हिफाजत और आज़ादी जो है इसी में शामिल है। तो अगर कोई शख्स नाहक तौर पर कैद कर लिया गया हो तो उसको छुड़ा देना चाहिए, छुड़ाने के लिए जद्दोजहद करनी चाहिए। बाज़ोकात कई लोग बिला वजह इल्ज़ाम में धर लिए जाते हैं और उनको पकड़ कर बंद कर दिया जाता है, तो ऐसे लोगों की मदद करना जो है वो भी कार्य सवाब है। अगली हदीस है हजरत सौबान से मरवी है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई मुसलमान अपने किसी मुसलमान भाई की बीमार कुर्सी करता है तो वो जन्नत के फलों में रहता है जब तक कि वापस नहीं लौटता। अर्ज किया गया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खिरफतुल जन्ना से क्या मुराद है? फरमाया, जन्नत के फल, यानी किसी बीमार के पास जाना और उसके पास बैठना या उसकी खिदमत करना या उसकी जरूरियात को पूरा करना, ये ऐसा ही है जैसा इंसान कहीं जन्नत में पहुंच जाए और उसके फल हासिल करे या खाए और या उनके दरमियान में मौजूद हो। देखने में बज़ाहिर ये काम नहायत नागवार होता है। बज़ाहिर इंसान जब किसी मरीज के पास जाता है तो बाज़ुकात ये वसवसे भी आते हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि उसका इन्फेक्शन या उसके वायरस जो है मैं कैच ना कर लूँ, या ये कि बीमार अमूमन अपनी सफाई और अपनी ज़रूरियात का पूरी तरह ख्याल नहीं रख सकता, तो बाज़ बीमारों की तीमारदारी करने में बहुत से नागवार काम करने भी पड़ते हैं, ऐसे काम कि जिनको इंसान की तबीयत नहीं मानती। तो उन कामों को खुशी खुशी कर लेने का सिला अल्लाह ताला ने जन्नत के फलों की शक्ल में अता किया। और फल अरबी जबान में फाकेहा का मतलब होता है फल, और फाकेहा का मतलब खुश होना भी होता है। फल ऐसी चीज है कि मसलन आप किसी दुकान के बाहर से गुजर रहे हों और वहाँ खूबसूरत फल पड़े हों, तरोताज़ा, अगरचे आप उनको ना खरीदें, अगरचे आप उनको ना खा सकें, लेकिन सिर्फ फलों का नज़ारा ही ऐसी चीज होती है कि जिससे इंसान का दिल खुश होता है। तो इसीलिए यहाँ पर फरमाया कि वो गोया जन्नत के फलों में है कि बज़ाहिर यूं महसूस होता है कि वो नागवार हालात में मरीज के पास है और उसकी गंदगी और उसकी नजासतों के दरमियान है, लेकिन अल्लाह ताला के यहाँ वो शख्स ऐसा ही है जैसे जन्नत में बैठा हो। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, फरमाया, मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना, जो मुसलमान भी सुबह के वक्त किसी मुसलमान की बीमार कुर्सी करता है, 70,000 फरिश्ते शाम तक उसके लिए दुआ करते रहते हैं, और अगर वो शाम के वक्त उसकी बीमार कुर्सी करे तो 70,000 फरिश्ते सुबह तक उसके लिए दुआ करते रहते हैं, और जन्नत में उसके लिए चुने हुए फल होंगे। यानी जन्नत के अगरचे सारे फल बड़े उम्दा हैं, लेकिन उसमें से भी बेहतरीन फल उसका इंतजार कर रहे हैं। इसमें आप देखें कि अगर इंसान मसलन नफल पढ़ता है या कोई वजीफा पढ़ता है या कोई दुआएं अपने लिए करता है, तो एक इंसान सिर्फ अपने लिए अकेला कर रहा होता है, लेकिन जब इंसान किसी बीमार की तीमारदारी करता है या उसकी बीमार पुरसी कर लेता है तो एक नहीं, 1,000 नहीं, 70,000, और वो भी इंसान नहीं फरिश्ते कि जो बिल्कुल पाक मखलूक हैं, वो इंसान के हक में दुआएं करते हैं। लेकिन अमूमन इन मामलात में हम गफलत बरतते हैं और इनको वो अहमियत नहीं देते कि जो देनी चाहिए, और ये दिल में अहमियत उसी वक्त आ सकती है कि जब इंसानों के दिल में इंसानों की कदर और मोहब्बत हो। फिर इसी तरह अगली हदीस है, हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, फरमाया, एक यहूदी लड़का हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत किया करता था, वो बीमार पड़ गया।
तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी बीमार कुर्सी के लिए तशरीफ ले गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके सरहाने बैठे और उससे फरमाया, इस्लाम कबूल कर लो। उसने अपने बाप की तरफ देखा जो उसके पास ही था। उसने कहा, अबुल कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मानो। तो वो लड़का इस्लाम ले आया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ लाए तो आप फरमा रहे थे, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अन्क़ज़हु मिनन्नार, तमाम तारीफें अल्लाह ताला के लिए हैं जिसने उसको आग से निजात अता फरमाई। इस हदीस में कई एक हिकमत की बातें हैं और हमारे लिए रहनुमाई की बातें। नंबर एक तो ये कि एक यहूदी आ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में था, जिससे ये पता चलता है कि इंसान सिर्फ मुसलमान खादिम ही नहीं, गैर मुस्लिम खादिम भी रख सकता है। यानी इस्लाम इससे मना नहीं करता कि आपके खादिमों में से कोई शख्स गैर मुस्लिम हो। मसलन बाज़ घरों में क्रिश्चियन लोग काम करते हैं, बाज़ औक़ात वो बर्तन भी धोते हैं, बाज़ औक़ात झाड़ू लगाते हैं, बाज़ औक़ात ये कि कपड़े वगैरह धोते हैं, और इसी तरह के बेशुमार काम हो सकते हैं। या आप किसी ऐसे मुल्क में हो सकते हैं कि जहाँ मुसलमान की बजाय किसी गैर मुस्लिम से आपको कुछ मामला करना पड़े, तो इसकी ममानियत नहीं है। और आप देखें कि यहाँ पर ईसाई भी नहीं, यहूदी, हालांकि दूसरी तरफ कुरान पाक में वाज़ह तौर पर आता है कि अहले ईमान से सबसे ज़्यादा अदावत यहूद और वो लोग रखते हैं जो शिर्क करते हैं, यानी मुशरिकीन। लेकिन इसके बावजूद तमाम इंसान अल्लाह ताला की मखलूक है और उसके साथ इंसान को हमदर्दी होनी चाहिए। और अगर कोई यहूदी या कोई ईसाई किसी मुसलमान के घर में खिदमतगार के तौर पर काम करता है तो उससे घर नापाक नहीं होता, बर्तन नापाक नहीं होते, सिर्फ शर्त यह है कि वो साफ सुथरा हो। दूसरी बात यह है कि वो बीमार पड़ गया तो आपने बीमार कुर्सी की, इससे आपका अजीम अखलाक पता चलता है कि आपकी तवज्जो सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं थी, गैर मुस्लिमों की भी इयादत किया करते थे, लिहाजा हमें भी गैर मुस्लिमों की इयादत करने में, उनकी बीमार कुर्सी करने में, अगर उनमें से कोई बीमार हो जाए तो उसे ऐब नहीं समझना चाहिए, या इसमें कोई गुनाह की बात नहीं है। और फिर तीसरी बात हमें यह पता चलती कि आप उसके पास भी बैठ गए, यानी सिर्फ ये नहीं कि खड़े खड़े हाल पूछा और चले गए, बल्कि पास बैठ गए और सरहाने के पास बैठ गए और उससे फरमाए इस्लाम कबूल कर लो। यानी मुसलमान का कोई काम बेमकसद नहीं होता, अगरचे गैर मुस्लिम नौकर रखने की ज़रूरत है, लेकिन साथ ही उनका हक अदा करने की कि उन्हें इंसान इस्लाम की तरफ बुलाए और इस्लाम की तालीम भी दे। इसमें आप देखते हैं कि ख़ास तौर पर जब इंसान बीमार होता है तो उसकी तवज्जो अल्लाह ताला की तरफ ज़्यादा हो जाती है, और ख़ुसूसन अगर बीमारी शदीद हो तो इस बच्चे को भी शायद यही महसूस हो रहा था कि वो न बच सके। आपने उसे इस्लाम की दावत दी तो उसने अपने बाप की तरफ देखा, क्योंकि छोटा था, शायद नाबालिग हो, तो उसके बाप ने उसे इजाज़त दे दी कि जैसा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं वैसा कर लो, तो उसने फौरन इस्लाम कबूल कर लिया। जिससे ये पता चलता है कि ऐसे मौके पर जबकि कोई शख्स बीमार हो या किसी मुसीबत का शिकार हो तो उसे इस्लाम की तालीम और इस्लाम की तबलीग करनी चाहिए। हम देखते हैं कि मुसलमानों का ये शार जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सुन्नत क्रिश्चियंस ने अपना ली है। हमारे मुल्क में हर बड़े शहर में क्रिश्चियन मिशनरी हॉस्पिटल्स हैं, जहाँ पर क्रिश्चियंस जो हैं सिर्फ अपने दीन की तबलीग की खातिर लोगों का इलाज करते हैं और उन्हें फिर इलाज के साथ साथ हिम्स सुनाते हैं और अपनी तालीम से भी रूशनास कराते हैं। मानसेहरा के इलाके में मुझे एक ऐसे हॉस्पिटल का पता चला कि जहाँ पर यानी क्रिश्चियन हॉस्पिटल है, सारे वहीं से यानी बाहर के लोग ही उसमें काम करते हैं, और वो बराह रास्त मुसलमानों को कुछ नहीं कहते, सिर्फ ये कि सुबह के वक्त अर्ली इन द मॉर्निंग तमाम मरीजों को वो हिम्स सुनाते हैं। और जहालत तो हमारे यहाँ बहुत है, और ये है कि अल्लाह ताला की तारीफ खा किसी भी जबान और किसी भी मजहब और किसी भी तरीके से की जाए, इंसान के दिल पर असरअंदाज होती है, और शेर का असर अंदाज होना नसर की नस्बत ज़्यादा मानी हुई चीज़ है। तो उसमें बहुत से लोगों के बारे में ये पता चला कि वो सिर्फ इसी नंबर एक हुस्न सलूक, नंबर दो दिल जमई के साथ इलाज, और नंबर तीन उनके दीन की तबलीग की वजह से बहुत से लोग क्रिश्चियंस भी हुए हैं। तो ये काम था मुसलमानों का कि वो इंसानों की खिदमत करते और उस खिदमत के ज़रिए अपना वो फ़र्ज़ अदा करते जो अल्लाह ताला ने उन पर आयद किया, और वो क्या है, वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसतन
لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ, کہ ہم نے تمہیں امت وسط بنایا تاکہ تم تمام انسانیت کے سامنے حق کی گواہی رکھو, حق کے گواہ بن کر کھڑے ہو جاؤ. لیکن ہم کسی اور کے ساتھ کیا معاملہ کریں گے جبکہ ہم اپنے ہی ہاسپٹلز میں اپنے ہی مسلمانوں کے ساتھ انسانیت سے کہیں نچلا سلوک کرتے, یعنی انسانوں کی سطح پر بھی ان سے ڈیل نہیں کرتے, اور ہماری دوائیوں میں جو ملاوٹ کی جا رہی ہے اور جس طرح مریضوں کے ساتھ ظلم و ستم ڈھایا جاتا ہے کہ کنٹامینیٹڈ سرنجز اور چیزیں جو ہیں وہ ان کے ساتھ استعمال کی جاتی ہیں, جس سے بعض اوقات اچھے بھلے مریض جو ہیں وہ بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں, خطرناک بیماریوں کا. تو یہ ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے اور ہم سب کو اس کی طرف توجہ کرنی چاہیے. اور سنت صرف یہی نہیں کہ انسان نماز پڑھ لے یا نفل پڑھ لے یا اسی طرح مسواک کر لے, بلکہ یہ چیز بھی سنت میں شامل ہے کہ مریضوں کی خدمت کی جائے, اور نہ صرف خدمت کی جائے, ان کو دوا دی جائے بلکہ دعا بھی دی جائے اور اس کے ساتھ اسلام کی تعلیم بھی دی جائے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات سے بڑے خوش ہوئے, یعنی جب اس نے اسلام قبول کر لیا تو فوراً باہر آئے اور لوگوں کو یہ خوشخبری سنائی کہ اللہ کا شکر ہے جس نے اس بچے کو آگ سے بچا لیا. اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں کتنی تڑپ ہوتی تھی کہ کوئی شخص آگ میں نہ جائے, جیسا کہ آپ کہتے ہیں کہ میں تمہیں پکڑ پکڑ کے کھینچ رہا ہوں اور تم ہو کہ آگ کی طرف بھاگے چلے جا رہے ہو. ہم اپنے دل کو دیکھیں, ہم بھی آپ ہی کی امت میں سے ہیں. کیا کسی غیر مسلم کو دیکھ کر ہمارے دل کے اندر یہ تڑپ آئی, یہ پریشانی ہوئی کہ اگر اس تک اسلام کی دعوت نہیں پہنچتی اور اسے ہم خیر کی بات نہیں بتاتے تو اس کا انجام کیا ہوگا اور کس سے پوچھا جائے گا؟ ہم سے پوچھا بھی جائے گا, اور دوسری طرف یہ کہ ہم اپنے پتھر دلوں سے یہ بھی پوچھیں اور ان میں یہ احساس جگانے کی بھی کوشش کریں کہ اگر غیر مسلم کفر کی حالت میں فوت ہو جاتے ہیں تو ان کا انجام پھر کتنا بھیانک ہوگا. کیا وہ انجام ہم اپنے لیے پسند کریں گے؟ اگر اپنے لیے پسند نہیں کرتے تو دوسروں کے لیے بھی پسند نہیں کرنا چاہیے, اور ان کے ساتھ بھی پوری خیرخواہی کرنی چاہیے. اگلا باب ہے باب ما یدعا بہ للمریض, مریض کے لیے کس طرح دعا کی جائے. اب اس کا بھی طریقہ بتایا گیا, قرآن پاک میں اس کا کوئی طریقہ نہیں ہمیں بتایا گیا, سنت سے ہمیں اس کی تفصیل معلوم ہوتی ہے. پہلی حدیث ہے, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ جب کسی انسان کو بیماری کی شکایت ہوتی یا اس کو کوئی زخم وغیرہ آ جاتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگلی اس طرح رکھ کر فرماتے, حضرت سفیان بن عیانہ راوی نے اپنی شہادت کی انگلی زمین پر رکھی, پھر اٹھائی اور پڑھا, شروع اللہ کے نام سے, ہماری زمین کی مٹی ہم میں سے کسی کے لعاب سے ملتی ہے اور اس کے ذریعے ہمارے رب کے حکم سے ہمارے مریض کو شفا نصیب ہوتی ہے. یہ دم کرنے کا ایک طریقہ ہے, یعنی جب مریض کو کوئی خاص طور پر زخم آ جاتا یا کوئی بیماری ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر اپنی شہادت یعنی یہ انگلی زمین پر رکھتے اور پھر اٹھا لیتے اور پھر یہ دعا پڑھتے. یہ دعا کیا ہے؟ بسم اللہ تربت اردنا بریقت بعدنا یشفا بہی سقیمنا بإذن ربنا. تو یہ ایک دم کا یا ایک بیماری کو جھاڑنے کا ایک طریقہ ہے. یعنی اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جسمانی بیماریوں کے لیے بھی دوائیوں کے ساتھ ساتھ دم وغیرہ کیا جانا چاہیے اور اس سے بھی فائدہ پہنچتا ہے. اب تو باقاعدہ اس پر ریسرچ ہو رہی ہے مریضوں کے اوپر کہ دعا کے ساتھ کس طرح انہیں صحت ہو سکتی ہے دوائیوں کے ساتھ ساتھ. اسی طرح حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اہل خانہ میں سے کسی کی بیمار پرسی فرماتے, اس پر اپنا دایاں ہاتھ پھیرتے, یعنی بیمار کے اوپر دایاں ہاتھ پھیرتے, ماتھے پہ رکھتے یا سر پہ یا بازو پہ یا جسم کے کسی بھی حصے پر, اور فرماتے, اللہم رب الناس اذہب البأس اشف انت الشافی لا شفا الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما. مطلب اس کا یہ ہے کہ اے اللہ, اے تمام انسانوں کے پروردگار, بیماری کو دور فرما دے, شفا عطا فرما, تو ہی شفا عطا فرمانے والا ہے, تیری شفا کے سوا کوئی شفا نہیں ہے, ایسی شفا عطا فرما جو بیماری کا نشان بھی نہ چھوڑے. حضرت انس سے روایت ہے کہ انہوں نے حضرت ثابت رحمت اللہ علیہ سے فرمایا, کیا میں تمہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم والا دم نہ کروں؟ انہوں نے عرض کیا, ضرور کیجئے. حضرت انس نے دعا کی,
ऐ अल्लाह तमाम इंसानों के परवरदिगार, ऐ हमारी बीमारी को दूर फरमाने वाले, शफा अता फरमा, तू ही शफा अता फरमाने वाला है, तेरे बगैर कोई शफा देने वाला नहीं, ऐसी शफा अता फरमा जो बीमारी को बाकी न छोड़े। अरबी दुआ के अल्फाज हैं, अल्लाहुम्मा रब्बन्नासी मुज़हिबल बासी इश्फी अंत शाफी ला शाफिया इल्ला अंता शिफाअन ला युगादिरु सकमन। फिर हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी बीमार कुर्सी की और दुआ की, ऐ अल्लाह साद को शिफा अता फरमा, ऐ अल्लाह साद को शिफा अता फरमा, ऐ अल्लाह साद को शिफा अता फरमा। कितने सिंपल लफ्ज़ हैं, सिर्फ ये कि तकरार ज्यादा है, इसरार ज्यादा है कि सिर्फ एक दफा नहीं बार बार दुआ करनी चाहिए, और अगर दुआ बहुत लंबी चौड़ी ना भी की जा सके तो सिर्फ इतना ही कह देना काफी है कि ऐ अल्लाह फलां को सेहत अता फरमा, यानी नाम लेकर। हजरत अबू अब्दुल्लाह उस्मान बिन अबिलास रजी अल्लाह ताला अन्हों से मरवी है कि उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में शिकायत की कि वो जिस्म में दर्द महसूस करते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, जिस्म के जिस हिस्से में तुम्हें दर्द है वहां हाथ रखो, यानी खुद अपना हाथ वहां रख दो, तीन दफा बिस्मिल्लाह पढ़ो और फिर सात मरतबा ये दुआ पढ़ो, औज़ु बिइज़्ज़तिल्लाहि व कुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व उहादिरु। मतलब है इसका, मैं अल्लाह ताला की इज्जत और कुदरत की पनाह मांगता हूँ उस तकलीफ से जो मैं महसूस करता हूँ और मैं डरता हूँ। यानी ये दुआ किस तरह, तीन मरतबा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम और फिर सात मरतबा ये दुआ पढ़ी जाए तो अल्लाह ताला के फजल से शिफा होगी। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा से मरवी है, वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आपने फरमाया, जो शख्स किसी ऐसे मरीज की बीमार कुर्सी करे जिसकी मौत का अभी वक्त न आया हो और उसके पास सात मरतबा ये पढ़े, अरबी इबारत है, अस्अलुल्लाह अल अज़ीमा रब्बल अर्शिल अज़ीमी अन यश्फिया का। मतलब यह है कि मैं अजीम खुदा से जो अर्श अजीम का मालिक है सवाल करता हूँ कि वो तुझे शिफा अता फरमाए, तो अल्लाह ताला उस मरीज को उस मर्ज से निजात अता फरमा देता है, यानी अगर मौत न लिखी हो तो शिफा हो जाएगी। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा से रिवायत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अराबी के पास आए, उसकी इयादत के लिए तशरीफ ले गए और आप किसी के पास बीमार की बीमार कुर्सी के लिए तशरीफ ले जाते तो फरमाते, ला बस तहूरुन इंशाअल्लाह, कोई बात नहीं, इंशाअल्लाह ये बीमारी गुनाहों से पाक कर देने वाली है। हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हजरत जिब्रील हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपको बीमारी की शिकायत है? फरमाया, हाँ। हजरत जिब्रील अलैहि सलाम ने फरमाया, मैं अल्लाह के नाम से आपको दम करता हूँ हर उस शय से जो आपको तकलीफ पहुंचाए और हर नफ्स और हर हसद करने वाली आंख के शर से, अल्लाह आपको शिफा अता फरमाएगा, मैं अल्लाह के नाम से आपको दम करता हूँ। अरबी इबारत है, बिस्मिल्लाह अरकी का मिन कुल शई युजी का व मिन शर कुल नफ्सिन औ आइन हासिदिन अल्लाह यश्वी का बिस्मिल्लाह अरकी का। इसको मुस्लिम ने रिवायत किया है। हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है और हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से भी कि उन दोनों ने गवाही दी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया, जिस शख्स ने कहा अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, यानी ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, और अल्लाह सबसे बड़ा है, तो उसका रब उसकी तस्दीक करता है और फरमाता है, मेरे बगैर कोई इबादत के लायक नहीं और मैं सबसे बड़ा हूँ, और अगर बंदा कहे अल्लाह ताला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वो वाहिद है, उसका कोई शरीक नहीं, तो आपने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है कोई इबादत के लायक नहीं सिवाय मेरे और मैं वाहिद हूँ, मेरा कोई शरीक नहीं, और अगर बंदा कहे कोई इबादत के लायक नहीं सिवाय अल्लाह के, बादशाही उसी की है और उसी के लिए तमाम तारीफें हैं, तो अल्लाह ताला फरमाता है कोई इबादत के लायक नहीं सिवाय मेरे, मेरे ही लिए तमाम तारीफें हैं और बादशाही मेरे ही लिए है, और अगर बंदा कहे
कोई इबादत के लायक नहीं सिवाय अल्लाह के, और अल्लाह ताला के सिवा किसी के पास ना कोई ताकत है ना कुव्वत। तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, कोई इबादत के लायक नहीं सिवाय मेरे, और न मेरे सिवा किसी के पास कोई ताकत और कुव्वत है। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि जो शख्स हालत मर्ज में यह कलिमात कहे और फिर फौत हो जाए, उसको आग नहीं खाएगी। कौन से कलिमात? ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु, और फिर ला इलाहा इल्लल्लाह लहुल मुल्क वलहुल हम्द, और ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये कलिमात जो हैं, इनको आप निशान लगा सकते हैं कि बीमारी की हालत में इंसान को पढ़ने चाहिए, यानी ये बीमारी का खास जिक्र है।